क्लियरेंस कैसे सेट करते हैं वो मैं आपको अभी तो एक्सप्लेन नहीं कर सकता। मोटरसाइकिल के हेड का जो कवर है वो निकालने के बाद ही मैं आपको समझा पाऊंगा कि टैपेट क्लियरेंस एक्चुअली होता क्या है। तो गाइस सबसे पहला जो चीज है हम लोग को हेड एसेस का, इसके ऊपर जो है ये हेड का कवर है। तो जस्ट हम लोग को ये हेड का जो कवर है 4 बोल्ट्स निकालने। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे बीच में, तो हमारे यहाँ पे 2 रॉकर आर्म्स है। ये इंटेक के रॉकर आर्म है और ये एग्जॉस्ट के रॉकर आर्म है। और बीच में अगर आप देखोगे तो बीच में हमारा कैमशाफ्ट है और यहाँ पे रोलर्स है। तो गाइस ये जैसे ही कैमशाफ्ट घूमता है तो ये हमारे इंटेक वाल्व पे ऐसा प्रेस करते हैं तो तभी दोनों वाल्व हमारे जाके ओपन होते हैं। और जब ये एग्जॉस्ट का प्रोसेस चालू रहता है तभी ये एग्जॉस्ट वाल्व प्रेस होते हैं। तो अगर आपको पता नहीं तो अभी मैं आपको स्टार्ट टाइट रहेगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपका टैपेट लूज रहेगा तो प्रॉब्लम क्या हो सकता है। आपका वाल्व जो है वो काफी लेट ओपन होएगा और जल्दी से क्लोज हो जाएगा। मतलब वाल्व को ओपनिंग के लिए काफी कम टाइम मिलेगा क्योंकि इधर क्लियरेंस ही बहुत ज्यादा रहता है और इसमें आपको प्रॉपर पावर नहीं मिल पाए। तो अभी आप यहाँ पे देखोगे तो हम लोग ने मार्क पे लेकर आ चुके हैं, जैसे हम लोग पहले लेके आए थे। यहाँ पे टी लिखा हुआ है और यहाँ पे 2 स्लाइड्स है। तो गाइस अभी मैं आपको बताता हूँ कि टैपेट क्लियरेंस एक्चुअली होता क्या है। स्टेम के एकदम टॉप पे अगर आप देखोगे तो हमारी ये रॉकर आर्म्स है। तो रॉकर आर्म और स्टेम के बीच में जो क्लियरेंस होता है वो होता है टैपेट क्लियरेंस। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे हम लोग का टैपेट क्लियरेंस बहुत ज्यादा है। तो ये हैमर के जैसे आवाज करेगी जो हम लोग को टिक टिक साउंड सुनाई देता है। तो अभी आप देख सकते हो इसमें 2 चीजें रहती है, एक तो आपका टैपेट लूज रहेगा ज्यादा, एक तो आपका टैपेट काफी टाइट रहेगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपका टैपेट लूज रहेगा तो प्रॉब्लम क्या हो सकता है। आपका वाल्व जो है वो काफी लेट ओपन होएगा और जल्दी से क्लोज हो जाएगा। मतलब वाल्व को ओपनिंग के लिए काफी कम टाइम मिलेगा क्योंकि इधर क्लियरेंस ही बहुत ज्यादा रहता है और इसमें आपको प्रॉपर पावर नहीं मिला। वाले लोगों ने एक स्टैंडर्डाइज्ड टैपेट सेटिंग दिया हुआ है। इंटेक वाल्व के लिए 0.05 mm है और एग्जॉस्ट वाल्व के लिए 0.08 mm। तो अभी आप सोच रहे रहेंगे कि एग्जॉस्ट के लिए इतना ज्यादा टैपेट क्लियरेंस क्यों है और इंटेक के लिए इतना कम क्यों है। तो गाइस एग्जॉस्ट वाल्व में जो है एग्जॉस्ट गैसेस पास होते हैं तो वो ज्यादा गर्म हो जाता है। तो आपको पता रहेगा मेटल जब भी गर्म होता है तो वो एक्सपांड होने लगता है। तो हमारे ये जो वाल्व के स्टेम से ऊपर के ये एक्सपांड होने लगते हैं और जब भी इंजन हीटिंग टेम्परेचर पे आता है तो टैपेट क्लियरेंस जो है वो ऑलमोस्ट नॉर्मल हो जाता है और प्रॉपर्ली सेट हो जाता है। ऊपर एक एडजस्टर दिया हुआ है जिसके मदद से हम लोग ये ऊपर भी ले सकते हैं और नीचे भी ले सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हो एक लॉक नट दिया हुआ है जिसके मदद से हम लोग ये टैपेट को। तो ये जो पट्टी है ये आप ये वाल्व स्टेम के टॉप पे और रॉकर आर्म के इधर लगाना है आपको। और अभी मैं सबसे पहले चेक कर लेता हूँ, ज्यादा भी ये टाइट नहीं रहना चाहिए पट्टी, ज्यादा भी नहीं लूज रहना चाहिए। तो आप देख सकते हो अभी नॉर्मल है। तो अभी हम लोग इसको टाइट कर देते हैं। तो इतना क्लियरेंस सही लग रहा है मुझे। और अभी यहाँ पे भी हम लोग सेट कर लेते हैं क्लियरेंस। तो आप देख सकते हो पट्टी भी काफी बराबर जा रही है, ज्यादा टाइट भी नहीं है और ज्यादा लूज भी नहीं, प्रॉपर है। ले लिया है। ट्वेल्व का थोड़ा ज्यादा रहता है टैपेट क्लियरेंस जैसे मैंने आपको बताया था। तो सारे जो अभी लॉक नट्स है उसको हम लोग अभी टाइट कर देते हैं।